Write down a question. Suresh noticed a big granite rock in his locality. Suresh noticed a big granite rock in his locality. Suresh noticed a big granite rock in his locality. He thought that if they worked upon it, they could earn money. He thought that if they worked upon it, they could earn money. He took permission from the government. ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, सुन लो पहले. He took permission from the government, completed all the formalities. He broke the rock using a bomb. आपने movies में देखा होगा कि rocks को कैसे वो break करते हैं, bomb वगैरह use करते हैं. The rock was made into slices. They established the granite industry. Many of the people in the surrounding started to earn and live comfortably. अब आगे लिखो इसके साथ जो numerical part attached है. Write that. A bomb is thrown in a horizontal direction. Write down. A bomb is thrown in a horizontal direction with a velocity of 50 meter per second. With a velocity of 50 meter per second, it explodes into two parts. It explodes into two parts of masses 6 kg and 3 kg. It explodes into two parts of masses 6 kg and 3 kg. ठीक है, जो बॉम्ब की हॉरिजॉन्टल स्पीड थी वो थी 50 मीटर पर सेकेंड. ठीक है, उसकी स्पीड थी 50 मीटर पर सेकेंड. आगे द हेवियर फ्रैगमेंट कंटिन्यूज टू मूव. द हेवियर फ्रैगमेंट कंटिन्यूज टू मूव इन द हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन. द हेवियर फ्रैगमेंट कंटिन्यूज टू मूव इन द हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन with a velocity of 80 meter per second. Iski velocity hai 80 meter per second. The heavier fragment continues to move in the horizontal direction with a velocity of 80 meter per second. Calculate the velocity of the lighter fragment. The question is, calculate the velocity of the lighter fragment. Lighter fragment की velocity निकालनी है, means we are to calculate v2. So which law we will be using here? Law of conservation of momentum. Okay, we'll be using the law of conservation of momentum. Initial momentum is before explosion. Before explosion, momentum of the system is initial, and that is mu. अगर दोनों फ्रेगमेंट्स का मास 6 और 3 है तो what will be the mass of bomb? That is 6 plus 3, 9 kg. इसका मतलब बॉम्ब का मास है 9 और उसकी हॉरिजॉन्टल स्पीड थी 50. सो 450 kg मीटर पर सेकेंड. दिस इज इनिशियल मोमेंटम. ये इनिशियल मोमेंटम है. आफ्टर एक्सप्लोजन द मोमेंटम विल बी फाइनल. आफ्टर एक्सप्लोजन the momentum is final, and that is m1 v1 plus m2 v2. Momentum of both the fragments, m1 v1 plus m2 v2. Let's put in the values here. So this is final momentum. According to conservation of momentum, initial momentum is equal to final momentum. Put in the values. So find velocity from here. Bataiye. How much is the velocity of lighter fragment? Velocity of the other part. You will get from here. Chalo, karo solve, batao mujhe.
यस जतिन, क्या आंसर है? -10 जतिन यस कितना आंसर आ रहा है? -10 यस -10 हाँ -10 मीटर पर सेकंड. व्हाई -10? Because we know that if one fragment flies off in one direction, other must be flying off in the opposite direction in order to conserve momentum. So negative sign indicates that the fragments are flying off in the opposite direction. ठीक है, तो उसका reason भी clear होना चाहिए अब. Okay, fine. Next question लिखिए. Next. चलिए लिखिए. आदर्श, अ स्टूडेंट ऑफ क्लास प्लस वन हैज फाउंड द फैक्टर्स ऑन विच द टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन ऑफ अ पेंडुलम डिपेंड्स एंड अराइव्ड एट द एक्सप्रेशन टी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट अंडर रूट एल बाई जी. वही टी इज इक्वल टू 2π√L/g टाइम पीरियड ऑफ सिंपल पेंडुलम. ठीक है, ही वॉन्ट्स टू नो how the length of pendulum gets affected on the surface of moon for the same pendulum and arrived at the conclusion that it's 1/6. What values does Adarsh possess? वो तो चलो ठीक है, आगे question क्या है? The length of a second pendulum on surface of earth is 1 meter. What will be the length on surface of moon? लिखिए ये वाला question लिखिए. The length of a second pendulum, the length of a second pendulum on the surface of Earth is, on the surface of Earth is 1 meter. What will be the length on the surface of Moon? What will be the length on the surface of Moon? सेकेंड पेंडुलम क्या होता है नोट करिए. सेकेंड पेंडुलम इज अ सिंपल पेंडुलम विद टाइम पीरियड 2 seconds. ठीक है, एक ऐसा सिंपल पेंडुलम जिसका टाइम पीरियड 2 seconds होता है उसको हम कहते हैं सेकेंड पेंडुलम. सो दे आर सेइंग कि इसकी लेंथ अर्थ पे 1 meter है, मून पे कितनी होगी? सेम पेंडुलम को मून पे ले जाते हैं तो वहां पे कितनी होगी? फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर अर्थ टाइम पीरियड विल बी 2π√L/g. ठीक है, और टाइम को पुट करने की जरूरत नहीं है, वो तो वहां पे भी सेम ही रहेगा. ठीक है, हमें लेंथ और जी का देखना है क्या सिस्टम रहेगा. सो वी हैव टी इज इक्वल टू 2π√L/9.8. दिस इज ऑन अर्थ इक्वेशन नंबर 1. ऑन मून टी डैश, टी तो सेम ही रहेगा, वो कह रहे हैं 2π√L/g. सेकेंड पेंडुलम है तो उसका टाइम पीरियड वही रहेगा, तो टी इज इक्वल टू 2π√L/g हमें निकालना है. जी डैश कितना होता है आपको पता है? मून पे ग्रेविटी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज 1/6 ऑफ दैट ऑन अर्थ, तो जी डैश इज जी बाय 6 देयर, राइट? दे ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर 2. डिवाइड, डिवाइडिंग 2/1, डिवाइडिंग 2/1 ठीक है. चलिए इसको सॉल्व करिए एंड बताइए व्हाट इज एल डैश. सॉल्व दिस एंड टेल मी व्हाट विल बी एल डैश.
Yes, anyone who got the answer? Yes, Kavya. Ma'am, 1/6. 1/6 meter. Meter. L dash comes out to be 1/6 meter. L dash comes out to be 1/6 meter. ठीक है. Can you find frequency of second pendulum? Time period आपको बता दिया मैंने, 2 seconds है. Can you find the frequency of second pendulum? Yes. Can you tell me frequency of second pendulum using the formula frequency is reciprocal of time period? ठीक है, तो वो कितना आ जाएगा? हाँ रिद्धि. मैम 1/2. Yes, 1/2 आगे unit. यूनिट क्या होगा मैम? हर्ट्ज. हर्ट्ज, यस. सो यूनिट विल बी हर्ट्ज. तो फ्रीक्वेंसी होगी 0.5 हर्ट्ज. ठीक है, दैट इज 0.5 हर्ट्ज. ठीक है, चलिए नेक्स्ट. A thief jumps, एक जनरल क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर. A thief jumps from the roof of a house with a box of weight W on his head. क्या सिचुएशन है? एक thief है, वो एक बॉक्स लेके एक हाउस की रूफ से जंप कर जाता. What will be the weight of box as experienced by the thief during jump? वो बॉक्स हैवी होगा, ज्वेलरी वगैरह होगी उसमें, है ना? तो जब वो जंप कर रहा है ड्यूरिंग जंप, उसको कितना वेट फील हो रहा है अपने बैक पे उसका, बताइए. हाउ मच वेट ही मस्ट बी फीलिंग ड्यूरिंग द टाइम ही इज इन द एयर. अर्थ पे नहीं पहुंचा अभी, वो एयर में ही है, जंपिंग के टाइम पे उसी की बात कर रहे हैं. कौन बताएगा? यस, एनीवन बोलो. यस, काव्या. बताओ मैम. जीरो वेट. हाँ, जीरो. ही विल बी इन अ स्टेट ऑफ वेटलेसनेस. ये पता है ना आपको, ड्यूरिंग फ्री फॉल एनी ऑब्जेक्ट इज इन द स्टेट ऑफ वेटलेसनेस. तो थीफ ही नहीं, वो बॉक्स भी वेटलेसनेस की स्टेट में होगा. ठीक है, तो उसको उस टाइम पे अपनी बैक पे कोई भी वेट फील नहीं हो रहा होगा. ठीक है, जब तक वो एयर में है उसको कोई भी वेट फील नहीं होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए. अ बर्ड इज सिटिंग ऑन द फ्लोर of a wire cage. लिखी लो. A bird is sitting on the floor of a wire cage and the cage is in the hand of a boy. The cage is in the hand of a boy. The bird starts flying in the cage. The bird starts flying in the cage. Will the boy experience any change in the weight of the cage? Will the boy experience any change in the weight of the cage? बताइए. उसको कोई वेट फील हो रहा होगा? जब बर्ड केज में उड़ने लग गया तो क्या उसको कोई वेट फील हो रहा होगा? Yes, anyone? Yes, Yuvraj. मैम हो रहा होगा, कम होगा वेट. पहले कम हो जाएगा, कम हो पहले बर्ड का, केज का, और वहां पे ग्रेविटी का भी है. द केज विल बिकम लाइटर बिकॉज द बर्ड विल बी इन द स्टेट ऑफ वेटलेसनेस नाउ एज ही इज फ्लाइंग. सो बर्ड विल बी एज इट इज फ्लाइंग, द बर्ड विल बी इन अ स्टेट ऑफ वेटलेसनेस. सो द केज विल अपीयर लाइटर टू द बॉय.
तो यहाँ पे भी वेटलेसनेस का कॉन्सेप्ट आ जाता है. ओके फाइन. नेक्स्ट इज अ सोडा वाटर बॉटल इज फॉलिंग फ्रीली. अ सोडा वाटर बॉटल इज फॉलिंग फ्रीली. विल द बबल्स ऑफ द गैस राइज इन द वाटर ऑफ द बॉटल. विल द बबल्स ऑफ द गैस राइज इन द वाटर ऑफ द बॉटल. अब एक सोडा वाटर बॉटल में वैसे तो बबल्स राइज करते हैं, बट इट इज नाउ फॉलिंग फ्रीली. तो क्या बबल्स राइज करेंगे अगेंस्ट ग्रेविटी? क्या वो ग्रेविटी के अगेंस्ट राइज करेंगे कि नहीं करेंगे? यस रिद्धि. मैम नहीं करेंगे राइज. यस बबल्स विल नॉट राइज बिकॉज वॉटर विल ऑल्सो बी इन अ स्टेट ऑफ वेटलेसनेस. वॉटर विल ऑल्सो बी इन अ स्टेट ऑफ वेटलेसनेस देन. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन. कौन मुझे बताएगा व्हाट इज एंगल ऑफ रिपोज? व्हाट इज एंगल ऑफ रिपोज कौन बताएगा? यस समृद्धि. हाँ बताइए. एंगल ऑफ रिपोज इक्वल टू एंगल ऑफ फ्रिक्शन. हाँ वो तो चलो रिलेशन हो गया. अदरवाइज हाउ व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय दिस? टैन थीटा. टैन थीटा भी ठीक है. म्यू इज इक्वल टू टैन थीटा. बट होता क्या है? व्हाट इज थीटा? व्हाट इज एंगल ऑफ फ्रिक्शन? इट इज द एंगल बिटवीन द सरफेस एंड द फोर्स अप्लाइड. ये एंगल ऑफ रिपोज किससे रिलेटेड था? अल्फा. अल्फा कह रहे हैं ना हम. थीटा इज एंगल ऑफ फ्रिक्शन. अल्फा इज एंगल ऑफ रिपोज. थीटा जो है वो एंगल ऑफ फ्रिक्शन होता है. लाइक वी हैव अ बुक लाइंग ऑन अ टेबल. वेट इज एक्टिंग वर्टिकली डाउनवर्ड्स. रिएक्शन इज एक्टिंग अपवर्ड्स. दिस इज आवर अप्लाइड फोर्स एंड दिस इज फ्रिक्शनल फोर्स एक्टिंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन ऑफ मोशन. ठीक है यही सिचुएशन होती है. अब द एंगल अगर हम ये इसका डायगोनल ड्रॉ करें रिजल्टेंट निकालें. द रिजल्टेंट ऑफ फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एंड नॉर्मल रिएक्शन इज दिस. So angle that this resultant makes with normal reaction that is called angle of friction. So पहले तो you understand, you recall कि angle of friction क्या होता था. Angle of friction होता है angle that the resultant of force of friction and normal reaction makes with normal reaction. जो normal reaction के साथ वो angle बना रहा उसको कहते हैं. ठीक है. और अब angle of repose क्या है? It is related to inclined plane. It is minimum angle of inclination, or it is the minimum angle to which a plane must be inclined so that any object kept on it just slides down. Just mean कि वो limiting friction, limiting की condition में है कि वो object move नहीं की है, balanced है. वो move करने वाली है but move की नहीं है अभी. ठीक है. तो इसके ऊपर forces mark करें. चलिए. Who will tell me number 1, number 2, number 3 and number 4 force? चलिए number 1 पे कौन सा force है? कौन बताएगा मुझे? Number 1 पे कौन सा force है? Yes, रिद्धि बोलो. मैम mg sin alpha. नंबर वन पे mg sin alpha. वेरी गुड. नंबर टू पे who will tell me नंबर टू पे कौन सा फोर्स है? काव्या. मैम mg. mg वेट एक्टिंग वर्टिकली downwards. Number 3, Yuvraj. Mg cos alpha. Mg cos alpha. We have resolved weight into two components. Number 4.
नंबर फोर इज रिद्धि मैम रिएक्शन आर दिस इज आर यस नंबर फोर पे रिएक्शन है आर तो अब ये अल्फा क्या है एंगल ऑफ रिपोज इट इज द एंगल मिनिमम एंगल टू विच अ प्लेन मस्ट बी इंक्लाइंड सो दैट एन ऑब्जेक्ट केप्ट ऑन इट जस्ट स्लाइड्स डाउन सो दैट एन ऑब्जेक्ट केप्ट ऑन इट जस्ट स्लाइड्स डाउन ठीक है तो ये दोनों की डेफिनेशंस हो गई और म्यू इज इक्वल टू टैन थीटा म्यू इज इक्वल टू टैन अल्फा आल्सो एंड टैन थीटा इज इक्वल टू टैन अल्फा आल्सो ठीक है ये सब बैलेंस हो जाते हैं हु विल टेल मी व्हाट इज फॉर्मूला फॉर इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी यस व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर एन इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी बताइए इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी इज द एनर्जी पोजेस्ड बाय बॉडी ड्यू टू चेंज इन शेप जैसे कि स्ट्रेच रबर बैंड इसका फॉर्मूला क्या है ये कौन बताएगा यस हरिय व्हाट्स द फॉर्मूला यस हिमांशु U is equal to half k delta x square. हाँ, half k x square. K क्या है यहाँ पे? K क्या होता है यहाँ पे? बोलो. What is k here? बताओ. नमन व्हाट इज के हियर काइनेटिक एनर्जी के इज काइनेटिक एनर्जी नो स्मॉल के है ये बताओ के क्या है यहाँ पे यस रिद्धि मैम फोर्स कांस्टेंट और स्प्रिंग कांस्टेंट फोर्स कांस्टेंट कांस्टेंट स्टिफनेस कांस्टेंट या स्प्रिंग कांस्टेंट के ठीक है उसको हम के बोलते हैं चलिए इसका प्रूफ याद है ना आपको थोड़ा बहुत हम ग्राफ से भी इसको निकालते हैं ग्राफ से भी हमने कैलकुलेट किया था राइट चलिए यहां तो कोई डाउट है तो पूछ चाहिए कैन एन ऑब्जेक्ट हैव एनर्जी विदाउट हैविंग मोमेंटम लिख लो इट्स अ गुड कंसेप्चुअल क्वेश्चन कैन एन ऑब्जेक्ट हैव एनर्जी विदाउट हैविंग मोमेंटम व्हाट डू यू से बताओ बोलो यस कि नो फर्स्ट ऑफ ऑल Can an object have energy without having momentum? Dhruv. Yes, ma'am. It yes. can have energy because of potential energy yes. and not the kinetic one. Yes. अगर momentum zero है, इसका मतलब उसकी velocity zero है, body rest पे है. Kinetic energy zero होगी. But potential energy तो हो सकती है ना on account of its position from the ground. तो इसका answer है yes. It can have potential energy. If momentum, even if momentum is zero, that means kinetic energy is zero for sure, but it can have potential energy also. Now the reverse. Can a body have momentum without having energy? What do you say now? Can a body have momentum without having energy? Batao. Can a body have momentum without having energy? Any guesses about it? तो बहुत सिंपल है फॉर्मूले तो आपको दोनों के आते हैं तो यू कैन आंसर यस नो आइडिया मन्नत आप बताओ मन्नत
मन्नत बोलोगे आप? काव्या? मैम नो नो. व्हाई मैम? अगर काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी तो मोमेंटम भी जीरो हो जाएगी फिर. अब एनर्जी जीरो है मतलब काइनेटिक एनर्जी भी जीरो है. दैट मींस वो रेस्ट पे है ऑब्जेक्ट, उसकी वेलोसिटी जीरो है. तो अगर उसकी वेलोसिटी जीरो है तो मोमेंटम भी नहीं हो सकती उसमें, मोमेंटम भी जीरो. तो इसका आंसर है नो. अ बॉडी कैन नॉट हैव मोमेंटम विदाउट हैविंग एनर्जी. ठीक है, तो ये इस तरह से दो कंट्रास्टिंग क्वेश्चंस हो गए आपके. ठीक है, आफ्टर दिस, इन विच मोशन मोमेंटम चेंजेस बट काइनेटिक एनर्जी डज नॉट. कौन बताएगा? कैन यू गेस इन विच मोशन मोमेंटम चेंजेस बट काइनेटिक एनर्जी डज नॉट चेंज? बताइए. यस ध्रुव बताओ. मैं, मेरे पिछले वाले क्वेश्चन में डाउट था जो सा आपने पूछा. हाँ जी. कि आपने कहा कि टोटल एनर्जी मतलब जैसे जो सी एनर्जी है वो जीरो हो सकती है और मोमेंटम भी जीरो होना चाहिए फिर. बट मेरा डाउट ये था मैम कि जो सी पोटेंशियल एनर्जी है वो नेगेटिव होके काइनेटिक एनर्जी को कैंसिल आउट कर सकती है, तो वो टोटल एनर्जी जीरो होके भी काइनेटिक एनर्जी के साथ उसकी मोमेंटम हो सकता है. उधर काइनेटिक एनर्जी जीरो नहीं कहा था, टोटल एनर्जी जीरो कहा था. कैन यू गिव एनी एग्जांपल वेयर बॉडी इज हैविंग नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी एंड पॉजिटिव काइनेटिक? काइनेटिक एनर्जी तो नेगेटिव होती नहीं है. कैन यू गिव एनी एग्जांपल वेयर पोटेंशियल? मैम एक इलेक्ट्रॉन इन एन इनफिनाइट डिस्टेंस ऑर्बिट अराउंड एन एटम अराउंड अ न्यूक्लियस, तो उसमें क्या उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव होती है मैम. क्यों होती है नेगेटिव बताओ? मैम क्योंकि हमने जो सा रेफरेंस फ्रेम है वो इन्फिनिटी लिया होता है. देखो उसमें रीजन ये है कि पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव इसलिए होती है क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है एंड पोटेंशियल एनर्जी इज अ स्केलर क्वांटिटी, तो इसलिए वो नेगेटिव आ जाती है. ठीक है, तो आप कह सकते हो. हाँ मैम, बट फिर उस केस में तो ट्रू हो जाता है वो एक स्पेशल केस है. अदरवाइज हम अगर लीनियर मोशन में देखें, लीनियर मोशन में हमेशा ऐसे ही होगा. अगर बॉडी की काइनेटिक टोटल एनर्जी जीरो है तो मोमेंटम भी जीरो. लीनियर मोशन का बताओ, कोई ऐसा एग्जांपल दे सकते हो? नो मैम. मैम बट अगर ये क्वेश्चन आ जाए अगर पेपर में तो हम ये केस कंसीडर नहीं करेंगे. आप उसको स्पेसिफाई कर दीजिए अगर आपका आंसर कुछ ऐसा है तो आप वो क्योंकि स्पेशल केस बना. मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसे नहीं होता. ठीक है, जनरली यही होता है. हम मतलब ये जो यूनिट है आपने देखा ही है, इसमें हमने सर्कुलर मोशन नहीं की, लीनियर मोशन नहीं की, वो उसी कंटेक्स्ट में पूछ रहे हैं. ठीक है, ये लॉज ऑफ मोशन के कंटेक्स्ट में ही पूछ रहे हैं, सिंपल लीनियर मोशन के लिए पूछ रहे हैं. तो आप वहां पे एक वर्ड ऐड कर लो, इन लीनियर मोशन कैन अ बॉडी हैव मोमेंटम विदाउट हैविंग एनर्जी? फिर आपका आंसर ऑलवेज नो ही होगा, अदरवाइज आप अपना लिख सकते हो. ठीक है, ओके ध्रुव. ओके मैम, थैंक यू मैम. ओके ओके, चलिए. और कोई डाउट बच्चे आप लोगों का? हाँ एक और लिखिए. अ मैन रोइंग बोट अपस्ट्रीम इज एट रेस्ट विद रिस्पेक्ट टू द शोर. लिखो क्वेश्चन. अ मैन rowing boat upstream is at rest with respect to the shore. ठीक है, मतलब with respect to वो जा रहा है पर with respect to shore वो rest पे है. ठीक है, तो is he doing work? आपको answer देना है कि क्या वो work कर रहा है. Is he doing work? Yes, ध्रुव. No, ma'am. क्योंकि मैम वो फोर्स तो लगा रहा है बट उसकी डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रही. हाँ, बट ये इसके भी दो आंसर्स बनते हैं. विद रिस्पेक्ट टू शोर उसकी डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रही इसलिए वर्क डन जीरो है, बट विद रिस्पेक्ट टू वाटर तो वो अपस्ट्रीम जा रहा है ना. विद रिस्पेक्ट टू वाटर इसकी डिस्प्लेसमेंट हो रही है, उस केस में वर्क डन होगा. ठीक है, तो ये भी आप प्लस वन में हो गए हो.
नाइन्थ में हम सिंपल आंसर सोच सकते हैं, बट प्लस वन में यू हैव टू बी स्पेसिफिक, यू हैव टू थिंक बोथ वेज. ठीक है, तो थोड़ा सा इस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना स्टार्ट करिए. चलिए.